छींकना या स्नीजिंग जिसे कहते हैं, आपने कभी ना कभी तो एक्सपीरियंस किया होगा, जो कि मेनली बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है। ये मेनली तभी होता है जब आपको जुकाम हुआ हो या कोई फॉरेन पार्टिकल आपके नाजल कैविटी और लंग्स के बीच में आ जाए। इसमें लंग्स में अचानक हवा का प्रेशर बढ़ जाता है, जो बहुत ही तेजी से मुंह से बाहर निकलता है। पर क्या आपको स्नीजिंग का स्पीड पता है, यानी लंग्स कितनी तेजी से हवा बाहर फेंकता है? ये 5 मीटर पर सेकंड से लेकर 150 किलोमीटर पर आवर तक का हो सकता है। और मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये साइंटिफिकली प्रूव्ड है। और जब आप छींकते हैं तब करीबन 1 लाख के आसपास ड्रॉपलेट्स मुंह से बाहर निकलते हैं। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।